आज हम लोग देखेंगे स्प्लिट एसी का आउटडोर। ये वर्लपूल का नॉन इन्वर्टर 1.5 टन एसी है। इसमें प्रॉब्लम क्या है, हमने इसको खोल दिया। इसमें देख सकते हैं 2 कैपेसिटर लगा हुआ है, एक कंप्रेसर के लिए और एक कंडेंसर फैन के लिए। दोनों का अलग अलग कनेक्शन करेंगे हम लोग। देख सकते हैं इसका वायरिंग डायग्राम। इंडोर से आपका एक CPI कम्युनिकेशन वायर आया है और एक न्यूट्रल है। ये 1.5 टन का एसी है। इसका यहाँ पे वायरिंग डायग्राम भी दिया हुआ है। इस वायरिंग डायग्राम को देख के आप इसको वायरिंग कर सकते हैं। इस एसी में प्रॉब्लम ये है कि इसका कंप्रेसर का एक टर्मिनल जल चुका है, जो ठीक होने वाला नहीं है। आप कंप्रेसर ही इसको चेंज करना पड़ेगा। जलने का रीज़न ये है कि इसका कैपेसिटर एकदम कमज़ोर हो चुका था, जिसके कारण से वोल्टेज सप्लाई नहीं कर पा रहा था स्टार्टिंग टर्मिनल को। स्पार्क करते करते वो टर्मिनल जल चुका है। अब देख सकते हैं यहाँ पे 2 ही टर्मिनल दिख रहा है। एक टर्मिनल पूरी तरह से जल चुका है, जो रिपेयर नहीं हो सकता। इसमें कंप्रेसर चेंज करना पड़ेगा। नीचे यहाँ पे देखेंगे सर्विस वाल्व में 2 रेफ्रिजरेंट पाइप है, एक डिस्चार्ज पाइप है और एक सक्शन पाइप है। डिस्चार्ज पाइप से इंडोर की ओर गैस जाती है और सक्शन पाइप से इंडोर से गैस वापस कंप्रेसर में आती है। यहाँ पे चार्जिंग पिन देख सकते हैं, दोनों में लगा हुआ है चार्जिंग पिन। तो हम सक्शन पाइप के चार्जिंग पिन से ही गैस को चार्ज कर सकते हैं या गैस का रनिंग प्रेशर, स्टैंडिंग प्रेशर चेक कर सकते हैं। ये डेड कैप है जो ऊपर लगा रहता है। इसके अंदर एलन की बल्ब लगा होता है। एलन की की सहायता से ही इसको हम खोल सकते हैं। यहाँ से गैस को ओपन कर सकते हैं या बंद कर सकते हैं। अगर हमको इस एसी में गैस बैक करना होगा तो सबसे पहले हम पतले वाले पाइप को बंद करते हैं। उस समय एसी ऑन होना चाहिए। एसी रनिंग कंडीशन में हम एलन की सहायता से डिस्चार्ज पाइप को क्लोज करेंगे और जो भी गैस बाहर निकला हुआ होगा इंडोर से, वो सक्शन पाइप के रास्ते आउटडोर में चला आएगा। जैसे ही आउटडोर में आ जाएगा सारा गैस, हम गेज लगा के रखेंगे। जैसे ही 0 PSI आ जाएगा, हम सक्शन पाइप को भी बंद कर देंगे। ये सब प्रोसेस होने में मात्र 40 से 50 सेकेंड ही लगता है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू।